अस्सलाम वालेकुम, हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हमारे किचन में बन रहा है कुछ मज़ेदार रेसिपी जो कि चिकन नगेट्स हैं। इस मानसून सीज़न में आप इसे ज़रूर स्नैक्स में यूज़ कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही मज़े की बनती है और एकदम ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी बनती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का ये रेसिपी आपको अच्छी लगी। अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को क्लिक कीजिए ताकि मेरा नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए क्या क्या चाहिए देखते हैं। चिकन नगेट्स दो तरीके से बनते हैं। तो एक तरीका चिकन के कीमे के साथ और दूसरा चिकन क्यूब्स के साथ। तो आज मैं बना रही हूँ चिकन कीमे के साथ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम्स चिकन कीमा लिया है, यानी चिकन मीन्स। तो इसके साथ साथ मुझे चाहिए यहाँ पे ब्रेड क्रम्स चाहिए। मैंने यहाँ पे फ्रेश वाले ब्रेड क्रम्स यूज़ किया है। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स ना हो तो आप ब्रेड को एकदम से बारीक ग्राइंड कर ले तो आपका ब्रेड क्रम्स तैयार हो जाएगा। तो इसके साथ साथ मुझे ब्रेड क्रम्स के साथ साथ मुझे एक ब्रेड स्लाइस चाहिए और थोड़े से मसाले लूँगी मैं यहाँ पे, जैसा कि क्यूमिन पाउडर हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग, और सॉल्ट 1 टीस्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग यानी नमक, जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून यानी अदरक लहसुन का मसाला, और हाफ टी स्पून लेमन जूस यानी नींबू का रस चाहिए। और यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे मैदा लिया है यानी ऑल पर्पस फ्लोर, और आधा चम्मच यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लिया है। मैं यहाँ पे 2 अंडे लूँगी, 2 एग्स, और आधा कप यहाँ पे मैं दूध लूँगी यानी मिल्क। इसके साथ साथ मुझे चाहिए 1 चम्मच डार्क सोया सॉस, और मिक्स हर्ब्स लूँगी यहाँ पे मैं थोड़ा सा। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो इसे यूज़ करें या फिर नहीं। तो इसके साथ साथ मुझे चाहिए यहाँ पे पार्सले। ये मार्केट में बहुत ही ईजी से अवेलेबल है। और मुझे चाहिए यहाँ पे तेल। इसे मैं शैलो फ्राई करूँगी, चाहे तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हो। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बाउल में आधा कप दूध में जो ब्रेड स्लाइस था उसे मैं भिगो दूँगी। करीब 10 मिनट तक इसे रख लूँगी। तो चलिए इसे अब मैं साइड में रख लूँगी करीब 10 मिनट तक। तो चलिए अगले प्रोसेस पे। तो एक अंडा फेंक लूँगी मैं यहाँ पे, थोड़ा सा इसमें सॉल्ट ऐड करके, सिर्फ थोड़ा सा, और इसे भी मैं साइड में रख लूँगी। तो अभी 10 मिनट हो चुके हैं। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा बाउल ले लिया है, इसमें मैं ऐड करूँगी हमारा चिकन कीमा। आज मैं चिकन नगेट्स कीमे के साथ बना रही हूँ, और इसमें जाएगा हमारा भीगा हुआ ब्रेड। सो मैंने 10 मिनट पहले इसे भिगो के रखा था। इसमें जाएगा सॉल्ट 1 टीस्पून यानी टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ले सकते हो, और चिली पाउडर 1 टीस्पून। आप तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग, और क्यूमिन पाउडर हाफ टी स्पून यानी ज़ीरा पाउडर, और जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून यानी अदरक लहसुन का मसाला, और इसके साथ साथ हाफ टी स्पून लेमन जूस यानी नींबू का रस मैं यहाँ पे आधा चम्मच यूज़ करूँगी। तो इसके साथ मैं ऐड करूँगी 1 एग जिसे हमने बीट करके रखा हुआ था। सो ध्यान रखें कि यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक की क्वांटिटी ऐड किया था। सो इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। तो नेक्स्ट इसमें जाएगा पार्सले 1 टीस्पून, और इसके साथ साथ जाएगा मिक्स हर्ब्स, इसे भी मैं आधा चम्मच यूज़ करूँगी यानी हाफ टी स्पून। ये भी मार्केट में बहुत ही ईजी से अवेलेबल है। और नेक्स्ट इसमें मैं ऐड करूँगी सोया सॉस। मैंने यहाँ पे डार्क सोया सॉस यूज़ किया है 1 टीस्पून। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। सो अपने हाथों की मदद से इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। चिकन नगेट्स चिकन क्यूब्स के साथ भी बनाते हैं और चिकन कीमे के साथ बनाते हैं। तो आज मैं चिकन कीमे के साथ बना रही हूँ।
तो ये अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। मिक्स करने के बाद इसे मुझे करीब आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखना होगा। तो चलिए इसे फ्रिज में रखते हैं। जब तक हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन फ्रिज में रहता है तब तक हम यहाँ पे थोड़ी सी प्रिपरेशन कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल में अंडा फेंट लिया है, इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करके। तो नेक्स्ट एक बाउल लिया है मैंने, इसमें ऐड करूँगी 1 बड़ा चम्मच मैदा और आधा बड़ा चम्मच यहाँ पे कॉर्नफ्लोर, और इसके साथ साथ पार्सले 1 टीस्पून और मिक्स हर्ब्स ½ टीस्पून। इसमें जाएगा थोड़ा सा सॉल्ट। तो इन सब को अच्छी तरह मिक्स कर लें। ये हमारा चिकन का कोटिंग है तो इसे हमें तैयार करना होगा। इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर यानी चिली पाउडर, इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लें। तो नेक्स्ट हमारा ये ब्रेड क्रम्स लिया है, इसमें जाएगा ½ चम्मच नमक और ½ चम्मच चिली पाउडर। तो इसे अच्छी तरह मिक्स करके इसे साइड में रख लें। तो अभी हमारा कोटिंग तैयार हो चुका है चिकन नगेट्स का। तो चलिए, तो अभी आधा घंटा हो चुका है, मैंने फ्रिज से निकाल लिया। तो इसे अभी हमें नगेट्स बनाना होगा, जो भी आपके पसंदीदा शेप की। तो मैंने कुछ इस तरह से बना रही हूँ यहाँ पे छोटे वाले साइज़ में, इस तरह से नगेट्स। तो देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा ऑयल हाथों पे लगा के इस तरह से नगेट्स तैयार कर लिया है। तो आप भी इसी तरह तैयार कर लें, चाहे आपको कौन सी शक्ल आपको पसंद है उसी तरह आप यहाँ पे बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पे कुछ इस तरह से बना लिया। तो इसी तरह सारे बना लें। तो इसी तरह आप सारे बना लें चिकन नगेट्स। तो उसके बाद हमारा जो कोटिंग है वो तैयार हो चुका है। सबसे पहले मैं डिप करूँगी मैदा से, कोटिंग करूँगी मैदा और कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर से। सो नेक्स्ट इसमें मैं डिप करूँगी एग से, और उसके बाद मुझे ब्रेड क्रम्ब से इसे डिप करना होगा। तो तैयार हो चुका है हमारा चिकन नगेट्स। तो इसी तरह मैं सारे बना लूँगी। सबसे पहले मैदा का कोटिंग, फर्स्ट लेयर मुझे मैदा से कोटिंग करना होगा। तो सेकेंड लेयर मुझे अंडे में डिप करके इसका एक कोटिंग तैयार करना होगा। तो थर्ड लेयर मुझे ब्रेड क्रम्ब्स में इसे डाल के अच्छी तरह कोट करना होगा, कुछ इस तरह से। और देखिए ये तैयार हो चुके हैं। इसी तरह आप सारे बना लें। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे बना लिया। तो अब ये तैयार हो चुके हैं। तो आज मैं यहाँ पे शैलो फ्राई कर रही हूँ। तो इससे पहले मुझे शैलो फ्राई करने से पहले इसे मुझे 30 मिनट्स तक फ्रिज में रखना होगा। जब भी आप फ्राई करें 30 मिनट्स इसे फ्रिज में रखें, बाद इसे फ्राई करें, या फिर आप इसे एयर टाइट कंटेनर में 30 दिन तक स्टोर कर सकते हो फ्रिज में। तो अभी 30 से 40 मिनट हो चुके हैं हमारा जो मैं आज शैलो फ्राई करने वाली हूँ। इसमें मैंने फ्राइंग पैन में तेल गरम कर लिया है। तेल गरम करने के बाद इसे लो फ्लेम पे दोनों साइड से पका लें। लो फ्लेम पे पकाएं इसे दोनों साइड से। तो अभी ये तैयार हो चुके हैं। दोनों साइड से पकाने में मुझे करीब 7 से 8 मिनट लगे लो फ्लेम पे। तो इसी तरह से ये तैयार हो चुके हैं। मैं इसे निकाल लूँगी एक टिश्यू पेपर पे। तो इसी प्रोसेस में मैं सेम बाकी के इसी तरह फ्राई कर लूँगी, शैलो फ्राई कर लूँगी। तो अभी हमारे चिकन नगेट्स तैयार हैं, एकदम गर्मा गर्म। इस मानसून सीज़न में आप इसे ट्राई कीजिए, बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत ही मज़ेदार बनती है। इसे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि कितना अच्छी बनी है। तो अंदर से भी ये अच्छी तरह कुक हो चुकी है, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनी है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनी है। वाह, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़े की बनी है हमारे चिकन नगेट्स। आप इसे ट्राई कीजिए इस मानसून सीज़न में, आपको बहुत ही मज़ेदार बनेगी इस रेसिपी। उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।